तो गाइस लास्ट मैंने कहा ना, नहीं जाना है तो नहीं जाना है। बैग इधर लाओ। हम एक रोटी में 2 टुकड़े कर लेंगे, एक ही गिलास में पानी पी लेंगे, हर दुख दर्द सह लूंगी, लेकिन मैं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगी। ठीक है, नहीं जाऊंगा बस। अरे बाप रे बाप, हाय मऊगुआ का देखा हो, कुलच्छनिया का कहा मार रहा है, कुलच्छनिया का कहा। करे हरामिया, ये बताओ, मैंने तुझे पैदा किया था या इसने तुझे पैदा किया था? तो पैदा की हो तो जिंदगी भर अपना ही बस चलाओगी? क्यों ब्याह कर लाई मुझे यहाँ? रड़ुआ रखती इनको, जिंदगी भर अपना ही बस चलाती। अरे मैं तो सोच रही थी शहर चला जाएगा, 4 पैसा कमाएगा, शरीर से सही रहेगा, घर परिवार भी सुखी रहेगा। और मैं यहाँ तन्हाई में मरूं, ओवर थिंकिंग करूं, उतने बड़े बेड पे अकेले ही सोऊं, तकिए से खेलूं, चद्दर समेटूं। तो दिक्कत क्या है? तुम क्या समझोगी मेरा दर्द? ये दिन तो किसी तरह कट जाता है, पर ये रातें किसी की बाहों का सहारा ढूंढती हैं।